नमस्कार दोस्तों, मैं मानसुजीत आपका अपने चैनल आयुर्वेद खुले मारे को वेद में स्वागत करता हूं। आयुर्वेद से रूबरू होने की श्रेणी में आज का हमारा विषय है वो है कफ। तो आज हम जानेंगे कि कफ क्या होता है, कितने रंग का होता है, क्या इसके लक्षण है, क्या इसके कारण है, क्या इसमें खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, क्या इसके घरेलू उपचार है, क्या दवाइयां हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि कफ क्या होता है। तो कफ थूक मिश्रित श्लेष्मा ये अन्य पदार्थ जो श्वसन नाल के द्वारा मुंह के रास्ते बाहर निकाले जाते हैं उनको हम कफ कहते हैं। ये फेफड़ों के काफी अंदर से निकलने वाला एक काफी गाढ़ा पदार्थ होता है। इसका संबंध रोगग्रस्त फेफड़े और श्वसन नाल से होता है। अब हम जानते हैं कि कफ कितने रंग का होता है। तो कफ जो है आपका 5 रंग का होता है और ये विभिन्न प्रकार के सूचक होता है। तो सबसे पहला कफ जो होता है वो होता है आपका सफेद रंग का। तो सफेद रंग का जो कफ होता है वो इस बात का सूचक होता है कि आपके शरीर में कोई भी संक्रमण नहीं है, आप बेहद स्वस्थ व्यक्ति हैं। दूसरा आता है आपका पीले रंग का। पीले रंग का जो आपका कफ होता है वो इस बात का सूचक होता है कि आपके शरीर की जो प्रतिरक्षा प्रणाली है वो श्वसन संक्रमण से लड़ रही है। तीसरा कफ जो होता है वो आपका हरे रंग का कफ होता है। हरे रंग का कफ जो होता है वो इस बात का सूचक होता है कि आप निमोनिया से ग्रस्त हैं। चौथा कफ जो होता है वो होता है भूरे रंग का। जो लोग अक्सर ज्यादा धूम्रपान करते हैं उनका कफ जो है भूरे रंग का होता है। पांचवा कफ होता है लाल रंग का। लाल रंग का कफ इस बात का सूचक होता है कि आपको ब्रोंकाइटिस जैसी गंभीर समस्या है या फिर आपको टीबी है। अब हम जानते हैं कि कफ के क्या लक्षण है। तो कफ के कई लक्षण हैं। पहला लक्षण तो आपको ये है कि आपके गले में खरोंच या इन्फेक्शन। दूसरा आपके मुंह में से बदबू। तीसरा आपको जो है रात में इतनी खांसी आएगी कि आपकी स्थिति बदतर हो जाएगी। उबकाई आना, ठीक है, ये आपके जो है इसके लक्षण हैं। और इसमें सबसे मेन लक्षण जो आपको कफ का ये होता है कि आप बार बार थूकते हैं या आप बार बार खांसते हैं, ठीक है। तो अब हम जानते हैं कि कफ के क्या कारण। तो पहला कफ का कारण जो होता है वो होता है आपका ज्यादा मसालेदार चीजें खाना। दूसरा आपका जो होता है मौसम में बदलाव। तीसरा जो होता है कि आपके नाक में कुछ फंस जाना। चौथा जो होता है आपका बीपी की दवाइयों का निरंतर सेवन करना। पांचवा ये होता है ज्यादा ठंडी चीजों का सेवन करना। अब हम जानते हैं कि कफ में हमें क्या खाना चाहिए। तो कफ के अंदर हमें तोरई लेनी चाहिए, सूखी अदरक लेनी चाहिए, अंगूर लेने चाहिए, सेजन लेनी चाहिए, हमें जो है बकरी का दूध लेना चाहिए। जानते हैं कि हमें कफ में क्या नहीं लेना चाहिए। तो हमें मछली नहीं लेनी चाहिए, हमको जो भैंस का दूध नहीं लेना चाहिए, हमको काले चने नहीं लेने चाहिए, हमको मक्का नहीं लेना चाहिए, हमको बेसन नहीं लेना चाहिए। अब हम जानते हैं कि कफ में हम क्या घरेलू उपचार कर सकते हैं। तो इसके लिए हमें काफी घरेलू उपचार है। तो सबसे पहला घरेलू उपचार तो आपका ये हो जाता है गर्म पानी की भाप। आप एक बड़े बर्तन में गर्म पानी लीजिए, फिर आप एक तौलिया लेके अपना सर ढक के और उस पे जो है गर्म पानी की भाप लीजिए और इस काम को आप रोज दिन में 2-3 बार करिए। दूसरा आप ये है कि गर्म पानी का शावर भी ले सकते हैं या गर्म पानी से आप नहा सकते हैं। गर्म पानी से नहाने से क्या होता है कि आपका जो कफ होता है वो पिघल के बाहर आने का प्रयास करता है या आ जाता है आराम से। उसके बाद आपका है कि दूसरा आपका जो नींबू का जूस। आप 2 चम्मच नींबू का जूस लीजिए, 1 चम्मच सेब लीजिए, 1 गिलास गर्म पानी लीजिए, उसमें इनको दोनों को डालिए और पी जाइए। काम आप दिन में 2-3 बार करिए, आपका कफ आराम से बाहर निकल जाएगा। तीसरा जो है आपका वो हो जाता है प्याज। आप प्याज लीजिए, उसको अच्छे से धो लीजिए और धोने के बाद उसे काट लीजिए। उसके बाद उसके दोनों साइड जो है आप चीनी लगा दीजिए और उसको रख दीजिए कुछ देर के लिए। थोड़ी देर बाद जो होगा उसमें से तरल पदार्थ निकलने लग जाएगा। आप उस तरल पदार्थ को पीजिए और आप ऐसे इस काम को दिन में कम से कम 2-3 बार कीजिए। उसके बाद आपका चौथा जो उपाय है वो ये हो जाता है कि आपका सूप। आप गरम गरम वेजिटेबल यानी कि सब्जियों का सूप पीजिए, जो है ये भी इसमें बहुत अच्छा आपका फायदा करता है। चौथा आपको हो जाता है लाल मिर्च। आप थोड़ी सी लाल मिर्च लीजिए, शहद लीजिए और आप जो है अदरक लीजिए घिसी हुई और 2 चम्मच पानी लीजिए और इस मिश्रण को आप बना के और पी जाइए और इस काम को दिन में 2-3 बार करिए, ठीक है। तो आपको बहुत आराम मिलेगा। अब हम जानते हैं कि क्या हम कफ के अंदर क्या आयुर्वेदिक दवाइयां इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कफ के अंदर काफी आयुर्वेदिक दवाइयां हैं जिनको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहली हमारी आयुर्वेदिक दवाई हो जाती मरीचियादी बटी। आप इसका जो है 1-1 गोली का सेवन दिन में 2 बार कर सकते हैं। दूसरी जो आपकी दवाई हो जाती है होती कफ केतु रस। एक कफ को निकालने के लिए बहुत ही अच्छी दवाई है। तो आप इसका भी 1-1 गोली का सेवन दिन में 2 बार कर सकते हैं गर्म पानी के साथ। तीसरा हो जाता है पिपलिया सब।
ये आपका आसन रूप में आता है। इसको आप 2 ढक्कन लीजिए दिन में 2 बार खाना खाने के बाद, ये आपके बहुत अच्छा फायदा करती है। चौथा जो आपका आता है, इसमें वो आया था 10 मूल क्वाथ। इसको आप गर्म पानी में उबाल लें और उबाल के छान के आप इसको पी जाएं। ये आपका कफ में बहुत अच्छा फायदा करता है। हम जानते हैं कि कफ कब खतरनाक होता है, तो कफ उस स्थिति में खतरनाक होता है जब आप कफ के साथ खून आता है। दूसरा, जब आप कफ निकालते हैं तो आपकी छाती में दर्द होता है। तीसरा, जब आप कफ निकाले और आपको जो है सांस फूलने लग जाए। चौथा जो है आपको झरझराहट हो। अगर ये परेशानियां आपको हैं और निरंतर हैं तो आप इसमें जो है बिल्कुल भी विलंब ना करें, तुरंत अच्छे चिकित्सक को जाकर दिखाएं, उससे परामर्श लें, दवाई लें। अच्छा, एक बात इसमें और ध्यान रखें कि जो घरेलू उपचार है वो तो आप कर सकते हैं अपने हिसाब से, उसमें कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जो दवाइयां हैं वो जो आपको बताई गई हैं वो किसी अच्छे जानकार से परामर्श करने के बाद ही उसकी खुराक आप तय करें। तो आज जो हमारा विषय था वो कफ था। हमें उम्मीद है कि आपको उससे अच्छी जानकारी मिली होगी, आपको जो है उपचार मिले होंगे, आपकी काफी परेशानी इससे दूर हुई होगी। आगे के हम जो अपनी श्रृंखला है उसमें और बीमारी लाएंगे, उनके और उपचार लेके आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।